18 लाख की हो जाएगी, 18 से ज्यादा। भाई लोगों आ जाओ, आपके साथ में इसकी वो करते हैं अनबॉक्सिंग। वाह यार, तो भाई लोगों ये है। अबे इतनी महंगी ना, गाड़ी ला रहा बजट- है, 2 रुपए का कटर नहीं ला सकते तुम लोग। बजट नहीं बच्चा था। बहुत महंगी पड़ गई। वाह यार भाई लोगों, ये पिट बाइक है, मतलब पावरफुल यामा की पिट बाइक। मतलब इसे आप जो है अपने बैकयार्ड में या फिर अपने छोटे घर में, स्टूडियो में, छोटी गलियों में कहीं पे भी चला सकते हो, कीचड़ में, कादों में, कहीं पे भी। सीट दे इसकी। इनकी सीट ऐसी आती है, डर्ट बाइक है ना। ये लगी है